परमेश्वर की स्तुति हो, यीशु मसीह प्रभु है, आमेन। धन्यवाद यीशु। So I want to do, Father. पिता में बता में क्या करना है इस बार। हम आपकी योजना में चलेंगे। You know what we do. प्रभु आपको पता है हमें क्या जरूरत है। Lead us. हमें प्रभु यीशु के नाम से अगुवाई करें, आमेन। Said we want to do the works of Jesus. और जैसे हमने कहा कि हमें प्रभु यीशु के समान कार्य करना है। Amen. Seek and save the lost. खोए हुए को ढूंढना और उन्हें बचाना। Amen. Amen. With the gospel. सुसमाचार के द्वारा। And miracles. और चंगाई के द्वारा। And चिन्ह और चमत्कारों के द्वारा। Which comes from the anointing. जो अभिषेक से उत्पन्न होता है। Amen. Amen. We got to be filled with the Holy Spirit. हमें पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होना आवश्यक है। And his power, his life. और उसका जीवन उसके सामर्थ्य से भरना आवश्यक है। His anointing. उसके अभिषेक से भरना आवश्यक है। That's what we need. और यही हमारी आवश्यकता है। That anointing teaches us. और वो अभिषेक हमें सिखाता है। And it makes the power. और वो सामर्थ को प्रकट करता है। To heal. चंगाई देने के लिए। Cast out demons. और दुष्टात्मा को निकालने के लिए। Amen. Amen. To prophesy. और भविष्यवाणी करने के लिए। To do the gifts of the Spirit. और आत्मा के उन वरदानों को हमारे जीवन से प्रकट करने के लिए। From the anointing. वो अभिषेक के द्वारा। So we need the filling of the Holy Spirit. और पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होना आवश्यक है। Amen. Amen. And it's more and more and more. और वो हमारे जिंदगी में बढ़ता ही जाना है। Amen. Amen. There's more available. और उसे पाने के लिए बहुत है प्रभु के पास। Amen. Of God. परमेश्वर की ओर से। His way. उसके रास्ते इसके अनुसार। Amen. Amen. Keep hungry and desire. और हमेशा भूखे और प्यास से रहे उसकी सन्निधि के लिए और उस अभिषेक के लिए। Let it touch. और उसे अपने छूने के लिए आसान हो। प्रभु के और अपने आप को समर्पित कीजिए। Like the meeting last night. जैसे कल रात की सभा। Amen. Amen. And we grow. और हम बढ़ेंगे प्रभु में। In the Jesus ministry. यीशु के सेवकाई में बढ़ेंगे भेजा। His kind of ministry. उसके कार्य के अनुसार, उसके सेवकाई के अनुसार। Amen. Amen. We can win the lost peoples with the gospel confirmed with miracles. और हम कोई को बचा सकते हैं उन चिन्ह और चमत्कार उन चंगाई के द्वारा जैसे आपने देखा। प्रेरितों के काम और जान गए कि ये यीशु के साथ रहे। आमेन। अशिक्षित और साधारण लोग हैं। Thank you.
so holy, awesome move of God in India, in Madhya Pradesh. They said it's the unreached, persecuted state. They said no ministry happens here. They said there's no gospel here. They said it can't work. They said it's persecuted, antichrist place. But God is moving. God is moving. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Such an awesome move of God having here in India. It is incredible. It's in the fear of God. It's awesome. It is awesome. They don't even want to talk. This is so awesome. Heaven is here. Heaven is here. Heaven. The lady over there saying, my Lord and my Father, crying and crying and being healed at the love of God. Thank you.
anointing. Fire. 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 जब मैं प्रार्थना की तब मुझे सेटिस्फेक्शन हुआ और तब मुझे संतोष हुआ, तब मुझे लगा कि मैं सचमुच में परमेश्वर से मुलाकात किया और मुझे बहुत अच्छा लगा, आत्मा मेरी भर गई। मैं परमेश्वर को धन्यवाद देता हूँ। आमेन। दैट्स गुड ब्रदर।
आपने जो किया वो काबिले तारीफ है क्योंकि आपने इंसान का नहीं परमेश्वर की आवाज का आगे का पालन किया. आमेन. आप आशीषित हैं. God bless you. धन्यवाद. आमेन. आपको बताना चाहते हैं जैसे भाई वहां पर गया और उसे अगुवाई हुई कि वह आकर इस भाई के लिए प्रार्थना करेंगे. He went to sit down there and felt the Lord telling him go and pray for his brother. But he was thinking, you know, like what will people think? What will those people who are praying think? But suddenly then he remembered the teaching and he said that that's a fear of man. So then he decided to obey God and came and prayed for him. He said, I don't know what happened with this brother, but I know one thing that I obeyed God. That's right. Whatever he did, wanted to do, he might have done. Amen? Amen. मानना बहुत जरूरी है प्रियजन. ऐसा ही अभी आप देखते हैं कि जो सीखा है उन चीजों को हम स्वाभाविक रूप से होते हुए देखते हैं. आमेन. और यही प्रभु चाहता है. एंड इट हैज स्टार्टेड. आरंभ हो चुका है. हालेलुया. लोगों के सामने सच्चाई के बारे में बताने से डरती थी क्योंकि हम बहुत ही विरोधी क्षेत्र में रहते हैं और गाँव में बिल्कुल अकेले हैं हम लोग और हमारे अलावा कोई दूसरा परिवार नहीं है. एक क्रिश्चियन परिवार है वो भी हमारा विरोध करता है फिर भी हम उसे प्यार करते हैं क्योंकि हम एक हैं. और मैं बहुत बोझ महसूस करती थी कि लोगों के सामने हम कैसे जाएंगे कैसे बोलेंगे और इस बात का मेरे जीवन में बहुत ही ज़्यादा बोझ था. मैं डरती रहती थी पर आज जब मैं प्रार्थना के लिए आ गया मैं परमेश्वर का धन्यवाद करती हूँ. मैं मेरी आँख तो बंद थी मैं नहीं जानती थी मेरे को तीन चार बार किसने धक्का किसने गिराया और उस धक्के के साथ में मैं गिरी और तब से मुझे हल्का हो रहा है और मैं अभी साहस करती हूँ कि मैं जाती हूँ बीच में प्रभु के सुसमाचार को सुना सकती हूँ. मुझे अभी ये साहस मिला है कि मैं हर एक लोगों को प्रभु के बारे में बिल्कुल हाथ उठा के यीशु मसीह के नाम से दृढ़ता से और बचा सकूँगी लोगों को प्रभु के लिए और उनके सामने बोल सकूँगी. Amen. Hallelujah. Our sister said that she had a fear to share the word of God. And I think कहता है कि जब विरोध उठा तो परमेश्वर का सामर्थ उतरा और फिर और दृढ़ता से किया उसे प्रचार किया. आमेन. शी हैड अ फियर ऑफ प्रीचिंग द गॉस्पेल टू हर हस्बैंड हू आल्सो प्रीचर बट शी आल्सो वांटेड टू जॉइन हिम टू शेयर द वर्ड बट शी हैड अ फियर अबाउट रिजेक्शन अबाउट ऑपोजिशन एंड ऑल दिस एंड शी सेड ऑलवेज माय शुड फ्लो विद टीयर्स आई डिडंट नो व्हाई बट आई केम टू नो यस्टरडे दैट यू नो द लॉर्ड इज गिविंग द वर्ड टू प्रे फॉर पीपल और व्हाटएवर. But today when she came here, she felt three or four times, she felt somebody push her, you know, kind of push her, and she fell down two or three times. And she said, I do not know, my eyes were closed. But when that happened, I felt that I received power, and now I can, without any fear, I can preach the gospel. And I will reach to them, and I can just, you know, without any hindrance, I will move with my husband to preach the gospel. Amen? Amen. एक छोटी सी झुंड एक बड़ी जाति बनेगी. 1,000 को जाएगा और 2,000-10,000 को. और हम प्रभु इस भाई बहन के साथ सहमत होते हैं पिता कि वो नए सामर्थ और नए हिया के साथ तेरे वचन को प्रभु दे जाएंगे और लोगों को छुटकारा देंगे. और धन्यवाद प्रभु इस बहन को उस डर से तूने आजादी दिया पिता. और प्रभु परमेश्वर एक नए सामर्थ और एक नई शक्ति से भरा है पिता. प्रभु यीशु के नाम से आशीषित करते हैं. आमेन. थैंक यू फादर. थैंक यू. धन्यवाद यीशु जो आप कर रहे हैं इसके प्रभु बहुत अद्भुत है पिता. और प्रभु परमेश्वर हम सचमुच आपके शुक्रगुजार हैं. We don't have words to thank you, Lord, that you have brought us here, given us the privilege to serve your people, Lord.
ये अनुग्रह प्रभु तूने दिया है कि हम प्रभु तेरे लोगों के काम आ सके बेटा। और धन्यवाद देते हैं प्रभु, सारा आदर महिमा गौरव स्तुति केवल प्रभु यीशु आपको देते हैं, यीशु के नाम से आमीन। प्रभु के नाम से आगे बढ़िए, आमीन। सबको जय मसीह जी। कल रात में जब मैंने चंगाई पाई हूँ तब से मुझे परमेश्वर को बहुत सामर्थ्य से भरा, उसके लिए मैं बहुत बहुत परमेश्वर का धन्यवाद करती हूँ। क्योंकि बहुत मेरी तकलीफ थी, मैंने ये दोस्तों को भी बता चुकी हूँ, लेकिन उसी टाइम से मैंने जब प्रभु ने मुझे यहाँ पे हाथ रखा तब प्रभु ने मुझे जैसे यहाँ से धक्का एकदम से ऐसा लगा जैसे प्रभु यीशु का हाथ एकदम कांधे पे आया, तब से मैंने छुटकारा पाया और तुरंत मुझे एकदम सामर्थ्य में भर चुकी। उसी टाइम से मैं मतलब इस सामर्थ्य से भर चुकी थी कि प्रभु का मैं धन्यवाद करती। मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा था जैसे मेरे जीवन में आज अद्भुत काम हो रहा है मेरी बेटी के साथ भी। इसलिए सब भाई बहनों से ये मैं प्रार्थना करती हूँ, सब लोग हमारे परिवार के लिए, हमारे बच्चों के लिए, सब लोग प्रार्थना करिए कि हम और आगे अच्छे बढ़ सकें और प्रभु की खूब प्रचार कर सके और प्रभु की गवाही बता सके। क्योंकि बेटी अभी जो सेवा भारत का भी क्लास लगाती है वहाँ भी बहुत बीमार बच्चे आते हैं, बहन भी आती हैं, जब प्रार्थना करने के लिए वहाँ भी बोला जाता है तो बेटी तुरंत प्रार्थना करती है और ठीक हो जाते हैं। इसके लिए मैं सबसे प्रार्थना बोलती हूँ कि परिवार के लिए प्रार्थना करें, बेटी के लिए प्रार्थना करें कि वहाँ पे जितने भी लोग आते सबको चंगाई में इसके लिए धन्यवाद करती हूँ। इस परिवार को बढ़ने के लिए पिता को धन्यवाद देती हूँ। वो मुझे बहुत इतने दुख और इतने मुश्किल से इतने दलदल कीचड़ से मुझे परमेश्वर ने निकाला है कि मैं इसकी गवाही रात दिन भी दूँ तो कम। इतने परेशान रहती थी मैं, एक एक साड़ी से तरसती थी, उस जगह से परमेश्वर ने आज मुझे यहाँ खड़ा किया है। मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि मैं जगह में खड़े होके प्रभु का धन्यवाद दूंगी, लेकिन आज मुझे परमेश्वर ने जब इतना ऊँचा उठाया मैं परमेश्वर की गवाही यहाँ का हर हर जगह दे सकती। परमेश्वर का मैं धन्यवाद करती हूँ। और जो किसान भैया ने दास है ये आधारताल में आते हैं चर्च लेने के लिए, और जब विरोध हो चुका था पीली कोठी में मैं वहाँ की गवाही देती हूँ कि वहाँ मैं बहुत परेशान हो चुकी थी। मैं वहीं जाती थी एक साल बिल्कुल, जब वहाँ विरोध हो चुका, एक साल सब बंद हो चुका, तो एक साल के अंदर मैं दोनों तीनों बच्चों को लेके घर के अंदर दरवाजा बंद करके जब रोध होता था चारों तरफ तब मैं प्रार्थना करती थी उस जगह की मेरी ऐसी गवाही है। मैं रो रो के प्रार्थना करती थी प्रभु मुझे संगति चाहिए, मुझे संगति चाहिए प्रभु, तूने मुझे चुना है पिता, तो मुझे आगे ही बढ़ना है, मुझे पीछे लौट के नहीं जाना है। मैं इसी तरीके से प्रार्थना पूरे एक साल अपने घर के अंदर दरवाजा बंद करके मैं प्रार्थना करती थी। आज मेरे प्रभु ने इतना मेरे को आगे बढ़ाया, उसके लिए मैं परमेश्वर का बहुत बहुत धन्यवाद करूँ। जब उसी टाइम में किसान भैया वहाँ आते थे कटरा में, तब उस बहन ने मुझे बताया कि आप बहुत परेशान रहती हैं, आप प्रार्थना की जब भी आती हैं मेरे यहाँ तो हमेशा प्रार्थना ही की बात करती हैं। तो मैंने बोली हाँ आदि, कोई पास्टर आपके यहाँ कोई पहचान में हो तो बताओ। उन्होंने बोला मेरे पहचान में है, मैं आपको बताऊँगी। तब उनने मुझे किसान भैया से मिलाया, फ़ोन में बात किया, उन्होंने बोला मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। तब वहाँ पे कुछ दिन वहाँ चर्च जाते रहे, वहीं पे एक घर पे लगा देते। उसी टाइम से परमेश्वर ने हमको पहचान बनाई, प्रभु ने हमको मिलाया, और उस टाइम से प्रभु ने अभी तक हमको, फिर उसके बाद अभी प्रसाद भैया मेरे घर पे भी आके प्रार्थना करते थे। उसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती मेरे जीवन की गवाही के लिए कि प्रभु ने बहुत संभाला। Wait, you don't have to tell me anything. You get one more maybe? Or no, do we have time? And the Lord,